और आज बहुत बढ़िया ज्वाइन कर सकते हैं और कोई बात नहीं है। लोग को एक बतासा दे दीजिए भाई, भूत खाते हुए जाए हमारे और भूतों को दीजिए। आप लोग जो कुछ माता रानी को दोनों जन को जो पूजाई करना, जो कुछ दान दक्षिणा करना है उनके पास में वही पर रख दीजिए और सब अपना कुछ लेके जाएंगे, क्योंकि जब दूल्हा आता है घर में और दामाद आता है तो उसको भी लोग जाते हैं। तो उस तरह तो बाप भोलेनाथ गणों के साथ में यहाँ दूल्हे राजा बन के आए हैं और मेघ राजा को भी साथ में लाए हैं। आकर के आते आते ही मेघ राजा आकर गर्मी को दूर किया। क्या बात है। तो आज भगवान भोलेनाथ ये कार्यक्रम सुना है, आप लोग बैठ जाएं और छोटी सी कथा होगी, फिर पुनः आरती हो जाएगा। एक बार में बोले देवादिदेव महादेव की जय हो। तुम आगे पहुंचाना वो बहुत सकता। चलिए आप लोग जिसको आप बुलाकर आके यहाँ आरती कर दीजिए। और आज लोगों को जो कथा चल रही है कथा विराम की तरफ चलेगी, बारिश का मौसम है, ठीक है। और कल फिर पुनः होगी और यहाँ पर माता जी की आरती के साथ में विसर्जन करेंगे, प्रसादी वितरण होगा। और कल हवन कार्यक्रम है, जो माता बहने हवन कार्यक्रम में आना चाहते हैं हवन में आ सकते हैं। दान पूर्ण जब भी कल का समय रहेगा 3 बजे के बाद। 3 बजे के बाद में हवन कार्यक्रम होगा और यहाँ की कल घोड़स पूजा जो है वो हो जाएगी। और आप लोग दोपहर को 3 से 5 बजे का आएगा और उसके बाद प्रसाद का वितरण होगा। प्रसादी बना के जो भी लाना है कल महाप्रसाद भगवान के दरबार में बटेगा। आप लोग आए और प्रसाद लें। हवन करना है तो हवन में सामग्री लेके आए और थोड़ा थोड़ा आप अपनी ग्रह दशा का पूछताछ कर सकते हैं। कल यहाँ रहेंगे, परसों फिर कुछ लोगों के यहाँ जाना है मुझे, इसलिए। और 23 तारीख को रात्रि में यहाँ से हमारा प्रस्थान होगा और हम सूरत नगरी में जाएंगे, वहाँ भी इंतजार कर रहे हैं लोग। तो जिसको जो भी जानना है, पूछना है, अग्रिम सूचना लेना देना है वो मिल सकता है। परसों मैं यहाँ रहूंगा, विश्राम करूंगा, मिल सकते हैं, नंबर ले सकते हैं। वेबसाइट पे जाकर सारे प्रोग्राम, पूरे हिंदुस्तान का प्रोग्राम आप देख सकते हैं और हमेशा जुड़े रहेंगे। हर चीज जो कुछ जानना, पूछना, जन्म कुंडली इत्यादि, घर, वास्तु, दुकान, नौकरी, धंधा इत्यादि, आप उसके बारे में जानकारी लेंगे। और आर्थिक तैयारी हो रही है माता रानी का कार्यक्रम। आज लोगों को आप लोग बैठ जाइए, अभी कुछ लोग उनकी श्रद्धा है, कर लेने दीजिए 10 मिनट और से। गीला हो गया क्या? चलो कोई बात नहीं है, मिट्टी नहीं लगेगा, खाली गीला हो गया। हाँ, कुछ लोग कुर्सी बैठ जाए। आज नवरात्रि व्रत लगभग लोग रखते हैं। एक छोटी सी कथा है, बाबा बागंबर धारी कैसे हुए, बाघ की खाल को कैसे खाया, और ये शेरा वाली कैसे हुई, इनका नाम शेरा वाली कैसे हुआ, दुर्गा जी। एक बार की बात है, जैसे यहाँ कथा हो रही है, सब लोग जो है तो शेर राजा राम जी की कथा हो रही थी और शेर और बाघ दोनों जन कथा सुनने के लिए आ रहे थे। तो बाबा जी देखिए, कथा अगर कोई सुनता है उसको नींद ज्यादा आती है। क्या बात, पूजा करने बैठो तो नींद आना चालू हो जाती है, माला जपने बैठो नींद पहले आती है। तो इसी तरह माता रानी बड़ी आज्ञा करने के बाद भोलेनाथ के द्वारा
राम जी की कथा सुन रही थी और सुनते सुनते उनको निंद्रा आ जाती है। बाबा भोलेनाथ कहते हैं देखो खाली हमें को दोष देती है कि हमेशा तुम समाधि में रहते हो। आज मैं इतनी कोशिश के बाद अपने आराध्य श्री हरि विष्णु भगवान सामने भी राम जी की कथा कहने लगा कि स्वयं सो गई। आज जिसको ये नहीं पता है कि माता रानी शेर को कैसे सवारी किया, शेर को ही क्यों सवारी किया, वो कथा बता रहा हूँ, ध्यान देकर सुने, नहीं कि कथा चली जाएगी। 5 मिनट कथा है, 5 मिनट पूरी हो जाएगी। और भगवान भोलेनाथ बाघ का खाल चमड़ी का वस्त्र क्यों बनाया, जो नहीं जानते वो सुन ले। बात करने का तो टाइम अभी छुट्टी करवा दूंगा जल्दी से। मेघ राजा कृपा किए हैं आप लोगों पर, हम पर, ठीक है। तो नहीं तो कथा आज तो लंबी करते हैं हम 9-10 बजे रात, लेकिन आज तो थोड़ा जल्दी हो गया। माता रानी जब सो गई, बाबा भोलेनाथ समाधि नहीं हो गई। कहीं जब कथा सुनने वाले नहीं है, जैसे पंडित जी आप लोग बातें करने लगते हो ना, तो कथा में अड़चन हो जाती है। क्योंकि जब श्रोता नहीं है तो वक्ता का क्या काम है। जिस मंदिर में भक्त नहीं उस मंदिर का क्या काम है, और जिस घर में परिवार नहीं उस घर में कुछ काम नहीं, जिसके औलाद नहीं उस तन का क्या काम है। तो इसलिए कहा जाता है कि यहाँ पर आपको कथा आपको सुनाई जा रही भगवान की, माता रानी की। और आज 3 दिन से पंढरपुर वाली महाकाली की कथा चल रही है। आप लोग छोड़ दिए, आपके नगर में है, लेकिन इनको कथा सुनाई जा रही है। माता रानी सो जाती हैं, बाघ राजा शेर राजा दोनों कहते क्या है, भैया कथा हो रही है और बड़ी अच्छी कथा हो रही है, सुन नहीं पा रहे हैं, थोड़ा नजदीक में चलो तो जो भोलेनाथ कथा कह रहे हैं उसको हम सुनेंगे, तो हमारे मन की आस जो है तृप्ति होगा। और सारे दुर्गुण, वैसे तो मैं हिंसात्मक प्राणी हूँ, जीव हूँ, मैं हमेशा हत्या करता हूँ, जीवों को भक्षण करता हूँ, इसलिए हमें पाप मिलता है। कहा है यजुर्वेद में, पापो हम पाप कर्मामि पापात्मा संभव त्रयमा पुंडरीकाक्षं सर्वपाप हरो भवः। सबसे पाप होता है, इसलिए पाप किस रास्ते से हो रहा है उसका उद्धार करने के लिए एक शेर और बाघ अपना पाप धोने के लिए भगवान राम की कथा शिव जी के मुखारविंद से सुनने के लिए वो जंगल को छोड़कर कैलाश धाम की तरफ चला। और वहां जाकर कथा सुनता क्या है कि वहां कथा बंद है, विराम हो गई। और कथा विराम हो गई, उसके बाद में तब बाबा समाधि में और शेर राजा, अभी आपको अगर 10 सीढ़ी चढ़ा दिया जाए, फोटो है मेरा, 2 मार के छत पे चढ़ा दिया जाए तो थकान लगी जाएगा भाई। जो थोड़ा मोटे हैं तो दूसरे मार पे चढ़ते चढ़ते उनको तो सांस ऊपर नीचे होने लगेगा। जो हमारी तरह दुबले पतले हैं वो तो कहेंगे 2 मार और चढ़ जाऊंगा, 5वें मार जाएंगे तो उनकी भी हालत तो आती बेहाल हो जाएगी। तो ये समझ लीजिए थकान सबको लगता है, चाहे वो मोटा हो चाहे वो पतला हो, समय निर्धारित सबका। माता रानी जब देखती है और शेर राजा हाँफते हुए आ रहे हैं और उनके मुख से आवाज आ रही है, तब माता रानी की निंद्रा टूट जाती है। और जब अपने बचाव के लिए कहती है, अरे बाप रे